गर्दन में पट्टा बांध के शायद। हाँ, इतनी तेज खींचा ये दम लगा के। अरे वाह, लो लंबी हो गई गर्दन। एक दो बार दम लगा के और ऐसे ही खिंचवा लो तो पता चले कल के दिन तुम जिराफ बने घूम रहे हो। सीन्स फॉर माई हॉस्टल। हॉस्टल में कुत्ता घुस आया है, खाना पीना दोगे नहीं तो यही तो होगा, घर के अंदर ही घुसेगा डायरेक्ट। उसको निकालने निकले नहीं रहा, बल्ले की कोई इज्जत ही नहीं, बेकार। घंटा भर से चरस बोए थे, भे भे कर रहे हैं, बल्ला पटक रहे हैं, एक बार भोंक दिया गायब।